हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में आपका एक बार फिर से वेलकम है। आज हमारे पास में एक 24 इंची का एलईडी टीवी आया है रिपेयर होने के लिए। इसमें जो प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम हम आपको पहले दिखाते हैं किस प्रकार की इसमें प्रॉब्लम है। तो हमने इसे ऑन कर दिया है और देख सकते हो इसमें पिक्चर नहीं आ रही है। तो ये पिक्चर का नहीं आ रही, इसका फॉल्ट है या बैकलाइट का फॉल्ट है। तो चेक करने के लिए हमें मोबाइल की ज़रूरत है। ये देखिए मोबाइल हमने ले लिया है और इस तरीके से हमें फ्लैश लाइट जला के चेक कर लेना है कि ये डिस्प्ले आ रही है या नहीं आ रही है। तो दोस्तों इसमें डिस्प्ले आ रही है, आपको ब्लू ब्लू नज़र आ रहा होगा, इसमें डिस्प्ले आ रही है। अब इसे रिपेयर करने के लिए इसे खोलना होगा और दोस्तों हम स्टेप बाय स्टेप आपको दिखाने वाले किस प्रकार से बैकलाइट रिपेयर की जाती है, किस तरह से करना हो और कौन कौन सी सावधानियाँ रखनी है। और चैनल पे नए टेक्नीशियन है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, और पुराने हैं वो भी अच्छी बात है। तो दोस्तों इस प्रकार से हमने खोला है और आप देख सकते हो इसमें कैपेसिटर लगे हुए हैं। पहले चेक कर लेना है कोई कैपेसिटर फूला तो हुआ तो नहीं है। कभी कभी ये कैपेसिटर फूल जाता है तब भी ये दिक्कत आती है, और बैकलाइट ड्राइवर खराब होने पे भी ये समस्या बनी रहती है। तो सबसे पहले चेक करना होता है बैकलाइट टेस्टर की मदद से बैकलाइट को। तो हमें बैकलाइट की पिन निकालनी है और हमारे पास में बैकलाइट टेस्टर है और हर टेक्नीशियन के पास में ये होना चाहिए। अगर बैक एलईडी टीवी का रिपेयरिंग का काम करते हो तो ये ज़रूरी है। दोस्तों इसे चेक करने के लिए किस तरह से चेक होगा, तो हमारे पास में बैकलाइट टेस्टर मौजूद है। अब हम इसे चेक करने का तरीका आपको दिखाते हैं किस प्रकार से ये चेक होने वाला है। तो पहला इसे ऑन कर देना है, कुछ क्षण के लिए ये टाइमिंग बताएगा इसमें। फिर डिस्प्ले आने के बाद में आपको इसमें पिन लगानी है, प्लस और माइनस की दोनों पिन इसमें लगानी है। तो हमने दोनों ही पिनें इसमें लगा लेनी है। ये सॉकेट है, इस तरीके से हमने पिनें लगाई है और देख सकते हो रीडिंग इसमें 32 बता रहा है, 32 वोल्ट के समथिंग। तो दोस्तों ये बैकलाइट ख़राब हो भी सकती है और नहीं भी, क्योंकि इसमें मीटर में कभी कभी क्या होता है हल्की फुल्की शॉर्ट होने की वजह से इसमें इस तरीके से बताता है। तो ये बैकलाइट ड्राइवर हम चेक करने वाले बैकलाइट तो हमने चेक कर लिया। अब ड्राइवर चेक करें, ड्राइवर अगर सही है और आपकी बैकलाइट नहीं चलती तो 100% शॉर्टिंग इसमें बैकलाइट में ही है। तो सबसे पहले हमारे को चेक करना होता है बैकलाइट ड्राइवर को। तो हमने बैकलाइट टेस्टर ड्राइवर बना रखा है, वो कि हम आपको दिखाने वाले किस प्रकार से हमने बनाया है। यहाँ लगा लेना है प्लस और माइनस। प्लस माइनस लगाने के बाद में दोस्तों इसे चालू करना है और ये हमने बना रखा है, ये देख सकते हो आप। ये 32 में और 24 में दोनों में मैं काम में ले लेता हूँ और ड्राइवर को अच्छी तरीके से चेक हो जाता है। यहाँ दोनों लगा लेनी है, वो भी हम इसको लगाने वाले किस प्रकार से आपको लगानी है। लगाने के बाद दोस्तों ऑन करना है, जैसे ये ग्लो होती है थोड़ी देर चालू रखना है। उसके बाद में समझ जाना है कि ये बैकलाइट ड्राइवर ओके हैं। फॉल्ट बैकलाइट में इसमें क्या होता है, कभी कभी जो कस्टमर हमारे पास में लेके आया है इसके कभी कभी आधे घंटे में चल जाता है, कभी 1 घंटा चल के बंद हो जाता है, क्योंकि फॉल्ट बैकलाइट का है। थोड़ा हिट होते ही वो ख़राब हो जाती है, बंद हो जाती है। तो इसे ओपन करना होगा। ओपन करने के बाद में फिर आपको दिखाते हैं, पहले हम इसे चेक करके दिखा देते हैं बैकलाइट लगा के ड्राइवर को। ये देखिए हमने प्लस और माइनस इस प्रकार से लगाया है, लगा दिया मैंने अच्छी तरीके से। ऐसी प्रॉब्लम दोस्तों वो अलग होती है, कभी चलता है कभी नहीं चलता है, तो कंफ्यूज हो जाते हैं कि बैकलाइट ख़राब है ड्राइवर ख़राब है। तो ये कन्फ्यूजन दूर करने के लिए ये हमने लगाया है और ये देखिए हमने लगा दिया है। अब ऑन करते हैं इसे। ऑन करने के बाद में ये स्टैंड बाय से रिलीज़ होगी, इसमें ये जल जाएगा। ये ओके है, एकदम सेट हमारा ओके है। इसकी बैकलाइट ही ख़राब है। इससे क्या होता है, कस्टमर कभी जैसे रात को बंद कर दिया तो सुबह चालू करता है तो चलती नहीं थी बैकलाइट, तो ये दिक्कत थी। तो अब हम इसे खोलने वाले हैं इस प्रकार से। ये स्क्रू लगे हुए हैं चारों तरफ, इन स्क्रू को खोलना है, वो भी आपको इस वीडियो में हम आपको दिखाने वाले हैं। आप लास्ट तक बने रहिए और चैनल पर पहली बार हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना दोस्तों। मैं ऐसे इलेक्ट्रॉनिक वीडियो मेरे चैनल पर लाता रहता हूँ और आपको बेहतर जानकारी देने का पूरा प्रयास मैं करता हूँ। तो खोलने से पहले दोस्तों एक चीज़ का ध्यान रखना है, आपको डिस्प्ले खोलते वक्त अच्छे तरीके से खोलना है। कोई पेचकस वगैरह इधर उधर नहीं लगाना है। जैसे कुछ खुल नहीं रहा तो उसमें आप पेचकस डालो इधर उधर। आपको सावधानी से बिल्कुल अच्छी तरीके से ये आपको खोलना है, ज़बरदस्ती नहीं है पैनल को खोलने में। तो ये हमने खोल लिया ऊपर का ग्रिल इसका। अब हम इसे निकालते हैं बाहर। हमने पीछे से चिपका रखा था, हटा दिया था हल्का फुल्का। ये देखिए अब इसे चारों तरफ से पकड़ के निकाल के रख देना है अलग। और अलग रखने के लिए भी एक जगह होनी चाहिए शेप
जैसे एलईडी का डिब्बा होता है ऊपर वाला, उस पे आप रख दो तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो हमारे पास में एलईडी का डिब्बा है, उस पे हम रखते हैं इस प्रकार से। हमारे पास जितना भी रिपेयरिंग का काम आता है हम इसी प्रकार से करते हैं और आसानी से हो जाता है। तो अब दोस्तों अब कोई टेंशन नहीं है, आप आराम से अपने हिसाब से खोल सकते हो। अब केवल आपको बैक लाइट चेक करके अच्छी तरीके से लगा लेनी है। तो बैक लाइट तो हमने चेक कर ली, आपको अब एक बार और चेक कर लेते हैं कि ये चलती नहीं चलती। कभी कभी चलती है, कभी नहीं चलती, ये प्रॉब्लम है। तो ये आपको करना क्या है, चेक तो कर लेना है लेकिन इसको लगाना ही है। आपको खोल दिया है अब तो आपको लगाना ही है ताकि ये प्रॉब्लम दोबारा बनी नहीं रहे। तो हमारे पास में दूसरी में मौजूद है, वो भी हम आपको दिखाने वाले किस प्रकार से है। तो हमारे पास में बैक लाइट बहुत सारी है, देखिए हमारे पास में बैक लाइट काफ़ी ज़्यादा है, हमने मंगा के रखी है। कभी किसी भी कंपनी की एलईडी आ सकती है और किसी भी कंपनी में ये यूनिवर्सल हमने मंगा रखी है, सभी में सेट कर देते हैं। और चाहो तो आप जैसे सेम लेना चाहो तो आपको मार्केट में बहुत ज़्यादा घूमना होगा फिर मिलेगी सेम। तो बाकी ये खो जाता है ठीक रिपेयर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आराम से नंबर का कैलकुलेशन लगा के ही फिर लगाना है, कोई दिक्कत नहीं आती है। अगर आप किसी एलईडी में शेम भी मिल जाती है, शेम लग जाती है, इसमें शेम हमारे को मिली है, इसके जैसे ही हमारे को सेम टू सेम मिल गई है। तो कैलकुलेशन कर लेना है आपको अच्छी तरीके से कितने वोल्ट बनता है। ये 36 वोल्ट बन रहा है, तो ये बिल्कुल इसके हिसाब से सेम ये हमने चेक कर ली थी बैकलाइट टेस्टर से कितनी है। अब इसी तरीके हमारे को मिल गई, अब लगाने में कोई आसानी नहीं है, आसानी क्या परेशानी नहीं है, तो आराम से ये लग जाएगी। अब लगाना दोस्तों अब इस प्रकार से है। सबसे सावधानी वाली बात, सबसे पॉइंट वाली बात ये है, ये हीट सिंक पेस्ट है और थर्मल पेस्ट भी आप बोल सकते हो। इसे लगाना किस प्रकार से दोस्तों, इसे लगाने की कारण एक मैं आपको बता देता हूँ। फ्रेमलेस जो एलईडी आती है उसमें आपको ज़रूर लगाना है। अगर उसमें लगा हुआ नहीं आता है, लगा हुआ आता भी नहीं है, इस प्रकार से लगाना है। क्योंकि इसमें लगाने का कारण है उसके पीछे जो बैकलाइट के पीछे जो कवर होता है वो प्लास्टिक का आने लग गया आजकल। पहले लोहे का आता था तो थोड़े फिटिंग उसको सहन करने की ताकत मिल जाती थी, लेकिन अब नहीं आता है। तो ये क्या है, जो ओवर हीट होने की वजह से ये शॉर्ट हो जाती है। तो ये थर्मल पेस्ट लगा देते हैं ताकि ये गर्म ज़्यादा नहीं हो और लॉन्ग लाइफ ये चलेगा। मैं जो जितना भी बैकलाइट लगाता हूँ सभी के पीछे ये लगा के लगाता हूँ ताकि कस्टमर के शिकायत नहीं आती और मेरे काम में शिकायत भी नहीं आती। इस प्रकार से करता हूँ। तो जैसे एलईडी बल्ब होता है उसके पीछे लगा हुआ आता है, ये इस प्रकार से हमने लगाया है। ये देखिए ज़्यादा हीट होगी तो ये थर्मल पेस्ट कंट्रोल कर लेगा इस गर्मी को। तो ये कंप्लीट फिटिंग हो चुका है, इस प्रकार से हमने कर दी है। स्क्रू वगैरह लगा लेना है वो तो आप लगा ही सकते हो। और ये ऊपर का कवर हमने लगा दिया है। अब हम इसके ऊपर वाली जो ग्रिल आती है हल्की फुल्की वो लगाते हैं ताकि डिस्प्ले इसमें सेट हो जाए। तो दोस्तों इससे ही करता रहता हूँ काम में और आसानी से आपको बताता रहता हूँ इस प्रकार से। और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो ये देखिए बिल्कुल इसका जो उजाला है बिल्कुल अच्छा आया है, इसमें उजाला, कोई धब्बे वगैरह नहीं है। ये ग्रिल लगा लेते हैं, फिर इसमें डिस्प्ले हम फिटिंग कर देते हैं। फिटिंग करने में दोस्तों बिल्कुल आसानी है, डिस्प्ले आराम से रख देनी है। चारों तरफ से कोने का आपको ध्यान रखना है, जो कोने होते हैं उसमें ज़बरदस्ती नहीं करनी, कोने चारों तरफ से बिल्कुल फिक्स बैठ जानी चाहिए अच्छी तरीके से। फिर इसके बाद में फिटिंग करना है आपको, ज़बरदस्ती ज़बरदस्ती नहीं करना है इसके साथ में, कि कोने ही है इसके थोड़ा सा ब्रेक हो जाते हैं तो फिर ख़त्म हो जाती है एलईडी डिस्प्ले। ये कंप्लीट हो चुका है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों मेरी दी हुई जानकारी अगर आपको सही लगे तो एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद।